बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उमैर ऑटो से एक बार फिर नई वीडियो के साथ आपके लिए हाजिर है। ये CG125 बाइक है, इसकी कैम कराने में आवाज़ है। अगर आपकी बाइक में भी कुछ इसी तरह का शोर है, स्टार्ट करें बाइक को। बंद कर दें। अगर आपकी बाइक में भी कुछ इसी तरह का शोर है तो आप हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। हमने खोल लिया है, सामान हमारा सारा रेडी है। इसमें हमने वाल चेंज कराए, न्यू वाल है। पिस्टन हमने चेंज किया है, ये भी न्यू पिस्टन है। पुराना पिस्टन इसका ये रहा, वाल पुराने इसके ये रहे। न्यू वाल से वो पिस्टन से एक्सीलेटर में इसके कड़कपन रहेगा। कैम गरारी हम लोग यहाँ नहीं चेंज करेंगे। ये एक रोन लिफान कंपनी की कैम गरारी है, पूरे एतमाद के साथ आप इसको चेंज कर सकते हैं। ये इंजन को बिल्कुल साइलेंट रखेगी। इसकी पुरानी गरारे में जो फॉल्ट है, ये इसके दांत डैमेज हुए में, दांतों में इसके कुछ आया है, वो तकरीबन दांत इसके डैमेज है। दिखाएं, ये डैमेज है, ये भी डैमेज है। आगे ले जाएं थोड़ी सी, ये दांत भी डैमेज है। इंजन में जो शोर आ रहा था वो ये कैम गरारी के ज़्यादा डैमेज हैं, इसकी वजह से इसमें शोर आ रहा था। इसके कुछ तरीका भी अभी फिट करते हैं, आपको दिखलाते हैं, समझाते हैं। ये छोटी गरारी का नक्का आ गया, ये बड़ी गरारी का नक्का आ गया। इस नक्कों को आपने आपस में जोड़ना है, कैम गरारी की टाइमिंग बन जाएगी। गरारी में अगर ऐसे पील होगी, जब भी आवाज़ करेगी, इसके दांते अगर आगे पीछे होंगे, जब भी आवाज़ करेगी, बिल्कुल दांते इसके फ्लैट होने चाहिए, जिस तरह भी फ्लैट हैं। कैमरा बिल्कुल फ्री होना चाहिए। फ्री नहीं होगी तो इसमें रोने की आवाज़ आएगी। ये रोकरो को हमने साइडों से हल्का घिसवाया हुआ है ताकि रोकरो में आवाज़ ना आए। हम पैकिंग यहाँ यूज़ करेंगे एटलस कंपनी की। कोई मुश्किल नहीं है, बस समझने की ज़रूरत है। बस थोड़ी सी गलतियाँ होती हैं जिसकी वजह से कैम गरारी नहीं डालने के बावजूद भी इसमें आवाज़ रहती है। जो तरीका समझाया अगर उसी तरीके को चेक करके और प्रॉपर तरीके से आप कैम गरारी को लगाएंगे या बिठाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला कैम गरारी में आवाज़ नहीं आएगी।
सिलेंडर हमारा रेडी है। इसको पहले बगैर टापे के ही चेक कर लेते हैं। स्टार्ट करें बाइक को। बंद करें, टापा लगाएं इसका। बंद कर दें बाइक को, टापा लगा दें इसका। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।